नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी आईक्यू में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आज हम लोग एक बहुत ही ज़रूरी डिस्कशन करने वाले हैं। इंडियन डिफेंस फोर्सेस से जुड़ी हुई डिस्कशन होगी। इनफैक्ट ये क्रिटिकल डिस्कशन होगी जहां पे हम लोग कुछ सवाल उठाएंगे इंडियन डिफेंस फोर्सेस के एक्सीडेंट्स के ऊपर। यह डिस्कशन क्यों हो रही है? रिसेंटली आपने ये न्यूज़ ज़रूर देखी होगी। मार्च 9 को इंडिया की तरफ से एक एक्सीडेंटल फायरिंग हुई थी। गलती से एक इंडियन मिसाइल लॉन्च हो गया और वो मिसाइल जाकर गिरा पाकिस्तानी टेरिटरी में। लकीली पाकिस्तानी टेरिटरी के रिहायशी इलाके में नहीं गिरा, जहाँ पे जान माल की कोई नुकसान नहीं हुई। राइट। और देखिए काफ़ी अच्छे से, काफ़ी मेच्योरिटी से दोनों देशों ने इसको हैंडल किया। अब देखिए ये इतना ज़रूरी डिस्कशन क्यों है? क्योंकि एक एक्सीडेंटल फायरिंग हुई एक मिसाइल की। ये कोई दिवाली का पटाखा नहीं था। लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल। समझ लीजिए कि दिवाली चल रही और आपने एक रॉकेट लगाया और वो रॉकेट गलती से चला गया आपकी नेबर के घर पे, आपके पड़ोसी घर पे, तो क्या होगा? राइट। तो ऑब्वियसली कोई ना कोई आर्गुमेंट कॉन्फ्रंटेशन होगी। तो अगर दो पड़ोसी घरों के बीच में ऐसा हो सकता है, तो एक बड़ी मिसाइल है जो एक देश से दूसरे देश में जाकर गिरी। और आपको ध्यान रखना है दोनों ही देश हैं न्यूक्लियर पावर्ड। तो क्या होगा? इनफैक्ट इंडिया ने इस गलती को एक्नॉलेज किया। पार्लियामेंट में डिफेंस मिनिस्टर ने एक स्टेटमेंट दिया। लेकिन इस पूरे इंसिडेंट से बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो अनआंसर्ड हैं। तो हम लोग आज उसी के ऊपर चर्चा करेंगे कि क्या इसका परिणाम हो सकता है, नॉट जस्ट ऑन द इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस बट इन जनरल ऑल्सो। सवाल हम लोग उठाएंगे, उनके जवाब देने की कोशिश करेंगे। अगेन थोड़ा सा स्पेक्युलेटिव डिस्कशन रहेगा सबसे पहले, क्योंकि डिफेंस से जुड़ा हुआ ये डिस्कशन है। इसके ऊपर ऑलरेडी एक इंक्वायरी चल रही है, बट वी आर सिंपली हाईलाइटिंग सम क्वेश्चंस एंड पोटेंशियल इम्पैक्ट्स ऑन इंडिया की कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकती है। तो ये रहेगा एजेंडा आज ये हमारी चर्चा का। जैसे कि मैंने आपको बताया, इट इज गोइंग टू बी अ क्रिटिकल डिस्कशन टू गेट टू नो द इन्फॉर्मेशन। स्टे विथ मी ऑन स्टडी आईक्यू। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की, देन डू विजिट आवर वेबसाइट studyIQ.com, या फिर आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से, जहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और ध्यान रखिएगा, ओनली टिल 21 मार्च 2022 अगर आप कोड यूज़ करेंगे राहुल33, तो आपको डबल वैलिडिटी प्लस 33% एक्स्ट्रा डिस्काउंट ओवर एंड अबाउ एनी डिस्काउंट दैट इज रनिंग, वो मिलेगा on StudyIQ on any course across our platform. Do avail this discount. चलिए चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इंडिया की तरफ से एक एक्सीडेंटली एक मिसाइल फायर हुई इनटू पाकिस्तान और सरकार ने एक प्रोब भी ऑर्डर किया। और जैसे कि मैंने आपको बताया, इंडिया एक्नॉलेज द मिस्टेक। इनफैक्ट इंडिया की तरफ से डिफेंस मिनिस्टर का एक स्टेटमेंट भी आया। उन्होंने पार्लियामेंट को संबोधित करते हुए कहा कि 9 मार्च 2022 को इंडिया की तरफ से इनएडवर्टेंटली बाय मिस्टेक ड्यूरिंग अ रूटीन मेंटेनेंस एंड इंस्पेक्शन एक मिसाइल एक्सीडेंटली फायर हुआ अराउंड 7 PM विच अपेरेंटली लैंडेड, इंडिया लर्न्ड इट लेटर, विच अपेरेंटली लैंडेड इन पाकिस्तान टेरिटरी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि लकीली वो रिहायशी इलाका नहीं था, तो ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, जानमाल कुछ नुकसान नहीं हुआ। राइट। अब इसके बाद इंडिया ने बताया कि एक हाई लेवल, अ फॉर्मल हाई लेवल इंक्वायरी हैज़ बीन ऑर्डर्ड। द इंक्वायरी विल डिटरमाइन व्हाट इज द कॉज ऑफ द एक्सीडेंट। इसके साथ ही साथ इंडिया ने अपनी सारी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स उसको भी रिव्यू कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें बताई। इंडिया अटमोस्ट इंपॉर्टेंस देता है हमारी मिसाइल सिस्टम को। ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई, यानी कि इंडिया की तरफ से एक्सीडेंटली मिसाइल फायर हुई थी। अब जैसे ये फायर हुई, इसके बाद एक बवाल तो होना ही था, क्योंकि देखिए पाकिस्तान की तरफ से सबसे पहले तो रिस्पॉन्स लेट आया। 24 घंटे बाद वहाँ से एक स्टेटमेंट आया। उसके बाद पाकिस्तान ने डिमांड किया कि एक जॉइंट प्रोब होनी चाहिए, इंडिया की तरफ से मिसफायर क्यों हुआ, व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दैट। इंडिया ने इसको नकार दिया है। इंडिया एक हाई लेवल इंक्वायरी कर रहा है, इंटरनल इंक्वायरी कर रहा है, ताकि जाने व्हाट वाज द प्रॉब्लम। लेकिन एज एंटिसिपेटेड इस इंसिडेंट के बाद, हम क्वाइट श्योर कि आपने न्यूज़ चैनल्स बहुत सारे देखे होंगे, बट जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत बड़ा विवाद नहीं हुआ। दोनों देशों ने काफ़ी मेच्योरली इसको हैंडल किया। लेकिन अपोजिशन पार्टीज इन पाकिस्तान इसको एक बवाल बना चुके हैं। इनफैक्ट कुछ ही दिनों पहले पाकिस्तान ने एक रिटेलिटरी मिसाइल टेस्टिंग की थी, जिसके ऊपर काफ़ी सारे मीम्स बने थे। उनकी मिसाइल टेस्टिंग खुद की फेल हुई और पाकिस्तान में ही वो ब्लास्ट हो गया। तो उसकी वजह से काफ़ी सारे मीम्स भी हुए थे सोशल मीडिया के ऊपर। राइट। बट नॉनदलेस अभी फिलहाल there is some sort of a diplomacy or a diplomatic dialogue taking place between India and Pakistan over this entire incident. In fact, United States ने भी इसके ऊपर एक statement दिया था कि it was an accidental fire, not to focus too much on this करके United States ने भी बताया हुआ था। लेकिन इस पूरे इंसिडेंट से कुछ सवाल उठ जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि दोनों न्यूक्लियर पावर्ड है। क्या था रीजन? सबसे बड़ा एक सवाल उठता है कि व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दिस। यस, इंक्वायरी चल रही,
इंक्वायरी के बाद हमें आंसर्स मिलेंगे, लेकिन कुछ सवाल रह जाते हैं जिसको हमें डिस्कस करना बहुत ज़रूरी होता है। क्या वो टेक्निकल प्रॉब्लम था? अगर टेक्निकल प्रॉब्लम था, इट इज़ फाइन। टेक्निकल प्रॉब्लम है तो उस टेक्निकल प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कीजिएगा, क्योंकि एक मिसाइल नहीं है, बहुत सारी मिसाइल्स हैं, उनमें भी टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो सकती है। लेट अस रिजॉल्व। लेकिन देखिए, ऐसे एक्सीडेंट्स हो जाए तो समझ लीजिए मिसाइल ने फायर कर दिया, मिसाइल इफ इट मिस फायर्स इन इंडियन टेरिटरी, वेरी फाइन, बट इट हैज गॉन इनटू अनदर कंट्री, जहां पे रिपोर्ट्स ये आ रही थी कि पाकिस्तान वाज प्रिपेयरिंग फॉर अ रिटेलिएटरी स्ट्राइक। अब इमेजिन कीजिएगा इसका क्या प्रॉब्लम हो सकता है। आई एम क्वाइट श्योर कि आपने बहुत बार बॉन्ड मूवीज देखी होंगी। जेम्स बॉन्ड की मूवी में क्या होता है कि एक तरफ यूएस है, एक तरफ नॉर्थ कोरिया है, एक कोई विलन रहेगा, विलन एक मिसाइल दागेगा नॉर्थ कोरिया के ऊपर या फिर यूएस के ऊपर, ताकि दोनों के बीच जंग छिड़ जाए, राइट। हाइपोथेटिकल सिनारियो, एक मैंने फिल्मी एग्जांपल दे दिया, लेकिन देयर इज क्वाइट अ पॉसिबिलिटी ऑफ दीज थिंग्स। वाज इट अ टेक्निकल प्रॉब्लम? वाज इट अ प्रोसीजर लैप्स? वी हैव टू इन्वेस्टिगेट। बट वाज इट अ ह्यूमन एरर? अगर ह्यूमन एरर भी होता तो अनइंटेंशनल एरर हो, वेरी फाइन, लेकिन वाज इट एन इंटेंशनल ह्यूमन एरर और वाज इट अ रोग एलिमेंट? यानी कि क्या इंडियन मिसाइल किसी रोग एलिमेंट के पास पहुंच गई, क्या उन्होंने फायर किया? ये सारे सवाल भी रह जाते हैं। क्यों? देखिए, दोनों तरफ से प्रॉब्लम है। क्यों में ये बता रहे हैं, क्यों ये सवाल उठा रहे हैं? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया, दो देशों के बीच एक तनावपूर्ण माहौल बन सकता है, दो देशों के बीच, न्यूक्लियर पावर्स के बीच एक जंग छिड़ सकती है अगर किसी रोग एलिमेंट के पास या फिर इंटेंशनल ह्यूमन एरर की वजह से हुआ है। देन इट इज़ अ ह्यूज प्रॉब्लम, इट इज़ अ सिक्योरिटी लैप्स फ्रॉम इंडिया। अब ये क्यों हम लोग डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि लुक एट द सिचुएशन इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में इमरान खान की कुर्सी के ऊपर खतरा आ गया। सो सच इंसिडेंट्स माइट हेल्प पाकिस्तान इन देयर इंटरनल पॉलिटिकल डायनामिक्स ऑल्सो। सो इन सारी चीज़ों के ऊपर एक डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और ट्रांसपेरेंटली इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली हमारे पूरे मिसाइल सिस्टम्स को सेफगार्ड करना इंडियन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और ये सारी जवाब तो इंक्वायरी के बाद ही मिलेंगे। बट दीज इंसिडेंट्स शुड नॉट बी रिपीटेड, ये हमारा सबसे पहला इंटेंशन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि दो न्यूक्लियर पावर्ड देश हैं, एक्सीडेंटल फायर भी कभी कभार जंग में तब्दील हो सकता है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा सवाल रह जाता है, कौन सी मिसाइल थी? अब देखिए, ये क्यों ज़रूरी है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने बताया कि इट वाज ब्रह्मोस, और अगर ये ब्रह्मोस है तो ये इंडिया के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्यों? सिंपल एग्जांपल बताता हूँ। समझ लीजिए मैं एक मिसाइल मैन्युफैक्चरर हूँ और मैं ब्रह्मोस बना रहा हूँ, और मेरी डील ऑलरेडी चल रही है दूसरे कंट्रीज़ के साथ, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ, दूसरे छोटे कंट्रीज़ के साथ मेरी डील चल रही है कि मैं आपको ब्रह्मोस बेचूंगा, यानी कि ब्रह्मोस मैं इंडिया में प्रोड्यूस करूँगा। इंडिया और रशिया की ये जॉइंट वेंचर है, तो ब्रह्मोस बनाकर मैं दूसरों को बेच रहा हूँ, यानी कि आई एम एक्सपोर्टिंग दीज मिसाइल्स। अब समझ लीजिए, इसमें अगर ब्रह्मोस मिस फायर कर गई तो जिसको भी मैं बेचना चाहता हूँ उनसे सवाल पूछेगा कि भैया इज इट रिलायबल और नॉट। एंड आई एम क्वाइट श्योर कि जो भी देश हैं जिनकी इंडिया के साथ ब्रह्मोस के लिए नेगोशिएशन चल रही थी, उन्होंने ज़रूर सवाल उठाए होंगे, वॉज इट ब्रह्मोस और नॉट। क्यों? क्योंकि इससे बिजनेस के ऊपर भी एक एडवर्स इम्पैक्ट होगा। तो सबसे पहले कौन सी मिसाइल है? अगर ब्रह्मोस है तो इंडिया के लिए काफ़ी नुकसान है। अब दूसरा है, अगर ब्रह्मोस नहीं भी है तो किसी भी मिसाइल में देखिए एक सेल्फ डिस्ट्रक्ट मैकेनिज्म ज़रूर होता है, राइट। सेल्फ डिस्ट्रक्ट एज अ सेफ्टी मैकेनिज्म, कि अगर वो इंटरनेट टारगेट पे नहीं गिर रही है, फिर कहीं और जा रही है, मिस फायर हुई, तो सेल्फ डिस्ट्रक्ट होता है, यानी कि हवा में ही वो सेल्फ डिस्ट्रॉय हो जाता है। क्या वो था या नहीं था, ये भी सवाल उठता है। अगर वो था, ऑब्वियसली होना भी चाहिए, अगर वो था तो क्या वो टेक्निकल फेलियर थी? अगर वो टेक्निकल फेलियर थी तो हमें फिर से रेक्टिफाई करना पड़ेगा द प्रॉब्लम विद सेल्फ डिस्ट्रक्ट। अब एक और बहुत बड़ा सवाल उठता है, इंडिया की जो स्टेटमेंट थी मेंटेनेंस के दौरान, इंस्पेक्शन के दौरान, तो एक सवाल जरूर उठता है, इंस्पेक्शन और मेंटेनेंस में भी क्या मिसाइल वर प्राइम फॉर लॉन्च? दिस वाज द क्वेश्चन, वाज देयर अ लैप्स? तो इन सारी चीज़ों के ऊपर सवाल उठते हैं, हमारे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स के ऊपर सवाल उठते हैं, इसको रिव्यू करना पड़ेगा, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ट्रांसपेरेंटली इंफॉर्मेशन आनी चाहिए। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा सवाल रह जाता है, अब ये फ्रॉम वेयर, ये मिसाइल कहाँ से आया? क्योंकि ये सवाल हम लोग क्यों उठा रहे हैं? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया, मीडिया रिपोर्ट्स ने भी बताई कि मार्च 9 को एक इंडियन मिसाइल रिपोर्टेडली अ ब्रह्मोस, अगेन रिपोर्टेडली अ ब्रह्मोस, इट क्रॉस्ड इनटू पाकिस्तान टेरिटरी। 120 किलोमीटर तक वो उड़ा और उसके बाद इवेंचुअली मियाँ चानू पाकिस्तान में जाकर गिरा। अब ये कहते हैं 9 मार्च को 7 PM को हुआ। इंडियन स्टेटमेंट में भी 7 PM था, पाकिस्तान स्टेटमेंट में भी 7 PM था, लेकिन पाकिस्तान का जो स्टेटमेंट आया वो अगले दिन आया, यानी कि मार्च 10 तारीख।
जहाँ पे 24 घंटे बाद उनके इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के जो मेजर जनरल बाबर इफ्तिकार है, उन्होंने कहा कि एक हाई स्पीड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट इंडिया से आया, पाकिस्तान में गिरा 7 PM को, और पाकिस्तान ने क्लेम किया कि इट वॉज ट्रैक्ड फ्रॉम सिरसा इन हरियाणा। ये पाकिस्तान का दावा था। इंडिया ने अनऑफिशियली बता दिया कि इट वॉज नॉट लॉन्च फ्रॉम सिरसा। कुछ रिपोर्ट्स ये भी आने लगी कि मिसाइल वॉज एक्सीडेंटली फायर ड्यूरिंग इंस्पेक्शन फ्रॉम इंडिया, पाकिस्तान कुडंट ट्रैक इट। लेकिन पाकिस्तान ने बताया कि इट वॉज लॉन्च फ्रॉम सिरसा, इंडिया ने मना कर दिया। अब सिरसा इन हरियाणा अगर हम लोग देखें, देयर डज नॉट अपीयर टू हैव एनी मिलिट्री बेस। अगर नहीं भी है सिरसा में, अगर है कुछ सीक्रेटली, तो क्या पाकिस्तान ने उसको आइडेंटिफाई किया? अगर कर दिया तो अगेन इट इज़ अ फेलियर ऑन इंडियन पार्ट दैट एन इंडियन मिसाइल विच वॉज फायर्ड इट वॉज डिटेक्टेड वेरी क्विकली बाय पाकिस्तान। और अगर नहीं किया देन इट इज़ अ फेलियर फ्रॉम पाकिस्तान साइड विच वी शुड नॉट वरी टू मच अबाउट, राइट। तो ये भी सवाल उठता है कि कहाँ से हुआ, क्योंकि अगर पाकिस्तान ने आइडेंटिफाई किया देन दे वर एबल टू आइडेंटिफाई द सोर्स कि कहाँ से आया था। दैट इज ऑल्सो क्वेश्चन, क्योंकि अगर जैसे हमें सोर्स का पता चलेगा, क्योंकि अगर हमारी फैसिलिटी से हुआ इट इज़ वेरी फाइन। जैसे कि मैंने आपको बताया, वन ऑफ द एग्जाम्पल्स कैन बी a rogue element firing it, so we need to know the source also from where that is also a question. अब देखिए, नॉर्मली इन सारे इंसिडेंट्स में कुछ सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन नहीं आती, रिडैक्टेड आती है, इट इज़ क्वाइट अंडरस्टैंडेबल, बट इसकी पूरा जड़ तक पहुंचना पड़ेगा इंडिया को, क्योंकि इन सब से हमें ही आगे चल के सतर्क रहने की ज़रूरत है। इन सारे सवालों से भी एक और सवाल उठता है, क्या इंडिया ने पाकिस्तान को इन्फॉर्म किया था? क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया 9 मार्च को मिसाइल फायर हुई एक्सीडेंटली, ये बताया गया। 10 मार्च को पाकिस्तान की तरफ से रिस्पॉन्स है, उसके बाद इंडिया ने भी एक्नॉलेज किया। तो सवाल उठता है, डिड इंडिया इन्फॉर्म पाकिस्तान? क्योंकि देखिए, इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही न्यूक्लियर आर्म्ड राइवल्स हैं। उन दोनों के बीच बहुत सारे अग्रीमेंट्स हो चुकी है, प्रोटोकॉल्स हो चुकी है कि इन तरह की चीज़ों को, जैसे कि स्पेसिफिकली इन एक्सीडेंट्स को की वजह से जंग ना छिड़े, इसके लिए हमारे पास बहुत सारी अग्रीमेंट्स है जहाँ पे हम लोग मिलिट्री मूवमेंट को लिमिट करते हैं, मिसाइल टेस्टिंग को लिमिट करते हैं, साथ ही साथ दोनों डीजीएमओस के बीच हॉटलाइन है। तो सवाल उठता है, क्या इंडिया ने हॉटलाइन का इस्तेमाल किया था इमीडिएटली जैसे ही मिसफायर हुआ, एक्सीडेंटली फायर हो गया मिसाइल? क्या उसके बाद इंडिया ने डीजीएमओ लेवल पे हॉटलाइन पे बात की? क्या पाकिस्तान को इन्फॉर्म किया? पाकिस्तान की तरफ से जो स्टेटमेंट आया, पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोईद यूसुफ ने कहा कि इंडिया डिड नॉट यूज द हॉटलाइन। तो अगर हॉटलाइन यूज नहीं की तो इंडिया ने क्या यूज किया, ये भी सवाल उठता है। वॉज देयर अ वायलेशन ऑफ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, स्टैंडर्ड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल ऑल्सो, वॉज इट ऑल्सो वायलेटेड? ये भी एक सवाल उठ जाता है। क्यों? क्योंकि अगर हॉटलाइन यूज नहीं किया देन इट इज वायलेशन ऑफ प्रोटोकॉल एंड अग्रीमेंट, जिसकी वजह से और भी ज़्यादा टेंशंस बढ़ सकते हैं दोनों देशों के बीच। बट नॉनदलेस, जैसे कि मैंने आपको बताया कि दे बोथ हैंडल्ड वेरी मेच्योरली इस पर्टिकुलर इंसिडेंट को। लेकिन इस इंसिडेंट को अपोजिशन पार्टीज फ्रॉम पाकिस्तान दे आर ट्राइंग टू रैम्प अप अगेन एंड अगेन। और चलिए, इस पूरे इंसिडेंट से क्या कोई सिल्वर लाइनिंग निकल सकती है? नॉर्मली वी इंडियंस वी ट्राई टू फाइंड आउट समथिंग गुड आउट ऑफ एवरीथिंग। एक एक्सीडेंटल मिसफायर भी हो, क्या उसमें से हम लोग कुछ सिल्वर लाइनिंग ढूंढ सकते हैं? एक एनालिसिस थी हैप्पीमैन जैकब की, JNU के प्रोफेसर है, ही इज ऑल्सो एन एक्सपर्ट ऑन इंडिया पाकिस्तान। ही डिड से दैट ये जो पूरा एपिसोड था मिसफायरिंग ऑफ मिसाइल का, it was the precursor or it was a perfect platter to create a huge India Pakistan crisis. But जिस तरह से दोनों देशों ने इसको हैंडल किया है, it is quite decent. पाकिस्तान ने अगर चूज़ किया हुआ था कि रिटेलिएट करना है तो थिंग्स वुड हैव बीन वेरी डिफरेंट, यानी कि दोनों तरफ से फायरिंग भी हो सकती थी, बट इसको काफ़ी डिसेंटली हैंडल किया। अब इसके बाद सवाल उठता है कि पाकिस्तान ने इसको आइडेंटिफाई किया नहीं, क्या उन्होंने उसको ट्रैक किया नहीं, ये भी सवाल उठ जाते हैं। बट पाकिस्तान डिड नॉट रिटेलिएट, विच वॉज अ वेरी गुड थिंग। In fact, he says that this could have been one of the best outcomes that we could have hoped for, क्योंकि दोनों देशों ने काफ़ी डिसेंटली इसको हैंडल किया और आगे चल के शायद कहीं ना कहीं ट्रैक टू डायलॉग और ट्रैक टू डिप्लोमेसी ज़रूर डेवलप हो सकती है इस इंसिडेंट के ऊपर बिटवीन बोथ इंडिया एंड पाकिस्तान, विच इज़ अ पॉजिटिव कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी तो आगे बढ़ेगी। इंडिया की तरफ से कोई ना कोई एक्सप्लेनेशन जाएगा। इंडिया ने जॉइंट इन्वेस्टिगेशन से मना कर दिया है, इंटरनल इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बट नॉनदलेस सम सॉर्ट ऑफ ट्रैक टू डिप्लोमेसी वुड गो ऑन बिटवीन द टू नेशंस। लेकिन इस पूरे डिस्कशन से एक सबसे बड़ा सवाल उठ जाता है, और वो सबसे बड़ा सवाल ये है कि कब रुकेंगे ये एक्सीडेंट्स। मैं आपको कुछ उदाहरण दे रहा हूँ, पिछले 3-4 सालों की एक्सीडेंट्स हैं।
अभी तो एक एक्सीडेंटली मिसाइल फायर होती है इंडिया से जाकर गिरती है पाकिस्तान में। इससे पहले भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं, इसीलिए मैंने आपको बताया था दिस इज क्रिटिकल डिस्कशन विद रिस्पेक्ट टू डिफेंस। 2018 में एक एक्सीडेंट हुआ था जहां पे आईएनएस अरिहंत वाज लेफ्ट क्रिपल्ड। इससे भी सवाल उठता है क्या था वो एक्सीडेंट, क्या इंडियन डिफेंस फोर्सेस के साथ चल रहा है, व्हाट वाई दिस एक्सीडेंट। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सीडेंट हुआ था 2019 में, आपको याद होगा। आईएएफ के चीफ थे, इंडियन एयरफोर्स के चीफ आरकेएस भदौरिया, उन्होंने एडमिट किया था कि हमारा ही एक मिसाइल हमारी एक चॉपर को मार गिराया था। क्यों हुआ ये? और आप सभी को याद होगा पिछले साल 2021 में सीडीएस बिपिन रावत का चॉपर क्रैश हो गया। वेदर के नाम पे बताया गया था, वेदर देयर वाज नो सैबोटाज वेदर, बट अगेन इट पुट्स अ क्वेश्चन मार्क, व्हाई दीज एक्सीडेंट्स, कब रुकेंगे ये एक्सीडेंट्स? ये सवाल जरूर उठ जाता है। एक्सीडेंटल फायरिंग हुई, कहीं पे एक्सीडेंट हुआ, सबमरीन के ऊपर एक्सीडेंट हुआ, हमारी मिसाइल ने हमारी चॉपर को मारा, ये कब रुकेगा? कहाँ पे है अकाउंटेबिलिटी? डिफेंस फोर्सेस को इसका जवाब देना चाहिए ताकि हम अपनी डिफेंस अच्छे से कर सकें, बिकॉज वी नीड टू प्लग इन दोज लूपहोल्स। अगर प्रॉब्लम चल रही है, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कीजिएगा, प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कीजिएगा, ना कि उस प्रॉब्लम को छुपाए। दैट इज द एंटायर इंटेंशन ऑफ दिस पर्टिकुलर डिस्कशन। These questions still remain. Let us hope they are answered very very soon. जब भी इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट आएगी, जब भी इंफॉर्मेशन आएगी, तो हम लोग जरूर डिस्कशन करेंगे ऑन स्टडी IQ. That is it right now in this discussion. Thank you for watching this. जय हिंद.